हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में ये देखिए, ये है ब्लूटूथ मॉड्यूल। ये तो हर किसी के पास रहता है फ्रेंड, ये ब्लूटूथ मॉड्यूल। और जैसे कि इसको बारे में आपको बताते हैं फ्रेंड। जैसे कि आप ये देख रहे हैं ब्लूटूथ मॉड्यूल, इसमें प्रॉब्लम क्या आता है फ्रेंड कि ज़्यादा करके इसमें प्रॉब्लम आता है हमिंग के। जैसे कि गाना वाना बजता है फ्रेंड, जैसे कि गाना बंद कर देते हो तब वो हमिंग के आवाज़ निकालता है। तो हमिंग के आवाज़ निकालता है तो बहुत बेकार लगता है हमिंग जैसा। और गाना भी बजता है तो हमिंग के आवाज़ निकाल देता है, इसलिए गाना भी बेस्ट नहीं बजता है फ्रेंड। आज तो चलिए शुरू करते हैं। ये वीडियो पूरा देखिएगा, आप लोग समझ में आ जाएगा फ्रेंड कैसे हमिंग को ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जब इससे जब हमिंग निकलता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको एक कैपेसिटर ले लेना है। यहाँ देख सकते हैं 220 माइक्रोफैराड का है कैपेसिटर, यहाँ 10 वोल्ट का। अब 10 वोल्ट का ले लीजिएगा, आपको जितना माइक्रोफैराड होगा। आपको 100 भी होगा फिर भी ठीक है, ठीक है फ्रेंड। 24-25 भी होगा फिर भी ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये खाली 10 वोल्ट का होना चाहिए, ठीक है। अब उस पर कोई भी नहीं। और यहाँ पे देख सकते हैं ये कैपेसिटर कहाँ लगाना है। यहाँ पे देखिए, आपके इसमें देखिए समझा देते हैं दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये नेगेटिव हो गया, इधर के पॉजिटिव हो गया, ठीक है। इधर पर ये जो सिल्वर के लोकर है फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कट बना हुआ है, ये नेगेटिव यानी पॉजिटिव, मतलब कि माइनस प्लस हो गया, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये ब्लूटूथ इसका खाली बॉडी टूट गया है ऊपर से, बाकी ये ब्लूटूथ चालू कंडीशन में। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ 5 वोल्ट लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए 5 वोल्ट, ये पॉजिटिव हो गया। 5 वोल्ट जो लिखा हुआ है दोस्तों, ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये 5 वोल्ट ये पॉजिटिव हो गया और ये ग्राउंड हो गया, मतलब नेगेटिव, ठीक है। ये ग्राउंड हो गया। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं, आपको इस तरीके से ले लेना है। यहाँ पे इधर देखिए ये नेगेटिव हो गया, इधर के ये पॉजिटिव। तो आपको नेगेटिव पॉजिटिव, यहाँ पे देखिए ये नेगेटिव ग्राउंड में लगेगा, यहाँ पे नेगेटिव में, और ये यानी कि पॉजिटिव ये पॉजिटिव में लगेगा। आप इस तरीके से आप इसमें सोनिंग कर दीजिएगा। चलिए आपको करके दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सोनिंग कर दिया हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये नेगेटिव नेगेटिव पे कर दिए हैं और ये पॉजिटिव पॉजिटिव पे। आप इस तरीके से करके और यहाँ से बैटरी की सप्लाई देंगे फ्रेंड, तो यहाँ पे ये हमिंग की आवाज़ नहीं निकालेगा। फिर भी ये हमिंग की आवाज़ निकाल रहा है तो इसको में ये कुछ नहीं करना है, आपको लगा देना है सही। 12-0-12 से आपको चलता है, आपको पास ये होगा, चाहे ये होगा, चाहे ये होगा। आपको पास ये तीनों में से कोई भी एक है फ्रेंड, आपको पास वो भी नहीं है तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सिर्फ 12 वोल्ट से चलता है। आप इसको भी, ये हमिंग के आवाज़ निकालता है, आप इसको भी ठीक कर सकते हैं। इसमें लगा हुआ है फ्रेंड 40-44 आईसी, इसमें देख सकते हैं, यहाँ पे 40-44 आईसी इसमें लगा हुआ है। ये दो लगा हुआ है, इसको चेंज मैंने किया था, वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लास्ट में स्क्रीन में दे देंगे, वहाँ से क्लिक करके देख लीजिएगा। इसका यहाँ पे देख सकते हैं, इसका आईसी जो चेंज करके मैंने लगाए थे, ये आप अच्छा से ये साउंड भी निकलता है, मस्त इसका काम भी करता है, ठीक है। अब जैसे कि आपको पास इस तरीका से भी होगा, आपको पास खाली 12 जीरो से खाली चलता है, मतलब कि 12 वोल्ट से सिर्फ चलता है, 12 जीरो से नहीं चलता है, खाली बैटरी से चलता है। आप इसको भी ठीक कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा अभी से। आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग लाइक कर लेना। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना है। और जैसे कि आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो को फॉलो जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, इसको भी आप ठीक कर सकते हैं। आपको पास 40-44 किट है जो आपको स्क्रीन पे दिखाए हैं, उस टाइप को आपको पास ऐसा किट है तो आप उसको भी ठीक कर सकते हैं। वो 12-0-12 से जो चलता है उसको भी ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये 12-0 है। और जैसे कि हम मान लेते हैं जो स्क्रीन पे दिखाए हैं उसको बारे में, मेरे पास वो मेरे पास किट नहीं है। मेरे पास ये हम यहाँ पे देख सकते हैं, ये सिर्फ 12 वोल्ट से चलता है, ठीक है। जैसे कि आपको मान लीजिए ये 12-0-12 से ये चलता है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये 12-0-12, ये देखिए ये भी ट्रांसफार्मर रिपेयर कर रहे हैं, बाकी इसको वीडियो नहीं लाए हैं। और भी ट्रांसफार्मर को रिपेयर करेंगे तो आपको सामने वीडियो जरूर लाएंगे फ्रेंड। यहाँ पे देख सकते हैं, इसको सिर्फ 10 रुपये हम लाए फ्रेंड। और ये नया जाके लीजिएगा आप तब बहुत महंगा पड़ जाएगा, ठीक है। ये 250-150 के ये पड़ जाएगा, तो 250-150 में आप 10-20 गो ला लीजिएगा। आप उससे भी ज़्यादा ला लीजिएगा, उसको रिपेयर आराम से करके लेटर ये सब कुछ भी किट उट जो रिपेयर होता है फ्रेंड वहाँ पे, यहाँ इस टाइप को 12-0-12 ट्रांसफार्मर मिल जाएगा।
वहाँ से आप 10-20 ट्रांसफार्मर उठा के लान के रिपेयर कर सकते हैं। इसका वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइए, इसका वीडियो भी ला देंगे आपको लिए। ठीक है, ये ट्रांसफार्मर मैंने रिपेयर करा था। ठीक है, ये भी अच्छा से ये काम करता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये खाली तार टूट गया है। ठीक है, यहाँ से इसको भी वायरिंग करना है यहाँ से निकाल के। ठीक है, चलिए इसको बारे, ये तो 12-0-12 है। और ये आप मान लीजिए कि 40-44 IC है। ये 12-0-12 से ये चलता है, मतलब कि मान लीजिए। ठीक है, ये तो ऐसे चलता है 12 वोल्ट से, ताकि मान लीजिए ये चलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये 12-0-12 है। तो आपको जब हमिंग का वायर निकालता है फिर भी ठीक नहीं होता है, आपको इस तरीके से लगाइएगा फिर भी ठीक नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ये देख सकते हैं ये ट्रांसफार्मर की ये ग्राउंड देख सकते हैं यहाँ पे, ये पूरा बॉडी में यहाँ पे थोड़ा सा नोखोर के यहाँ से थोड़ा सा तार उठा के फ्रेंड आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे देना है। यहाँ पे देख सकते हैं हीट सिंक देख सकते हैं, ये IC के लिए हीट सिंक है। आप यहाँ से तार उठा के सीधे यहाँ दे दीजिएगा और यहाँ से दे के और यहाँ पे देख सकते हैं आप ये ग्राउंड है फ्रेंड। यहाँ पे देख सकते हैं पोटेंशियोमीटर है, यहाँ पे थोड़ा सा लगा के यहाँ से, यहाँ देखिए आपको दिखाते हैं, यहाँ थोड़ा सा लगाड़िएगा, यहाँ से लगा के यहाँ से तार सोनिंग करके इस पे, यहाँ पे तो सोनिंग नहीं होगा, बाकी इसमें नेट में सोनिंग कर लेना है। और करके यहाँ से तार उठा के यहाँ पे देख सकते हैं ये पोटेंशियोमीटर, यहाँ पे लगा के यहाँ पे सोनिंग कर लेना है। और यहाँ से तार उठा के फिर यहाँ पे पोटेंशियोमीटर है, यहाँ पे फिर लगा लेना है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पोटेंशियोमीटर को लगा के और फिर यहाँ से सोनिंग करके तार निकाल के यहाँ पे लगा देना है। फिर यहाँ से उठा के फिर आपको यहाँ से फिर सोनिंग करके आप यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ पे कैपेसिटर यहाँ भी सोनिंग कर देना है। ठीक है, ये हो जाएगा इस पे आराम से। ठीक है, ये मेटल है यहाँ पे कर देना है, बस आपको काम खत्म। आप बजा के देखिएगा ये अच्छा से ये प्रॉपर से ये काम करेगा। आपको विश्वास नहीं है, कोई भी दिक्कत आता है तो मेरे पास कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई में दूंगा आपको। ठीक है, और जैसे कि आप मेरे फेसबुक या इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, इसको कैसे रिपेयर कर रहे थे, ये देखिए इसको कैसे रिपेयर कर रहे थे। ये भी वीडियो पूरा चाहिए तब मिल जाएगा, स्क्रीन पे लास्ट में दे दूंगा। ठीक है, और यहाँ देखिए फ्रेंड ये 12-0-12 है, मतलब कि ये देखिए ये 12-0 है। ठीक है, ये 12 वोल्ट से चलता है, इसको साइड रखते हैं ट्रांसफार्मर से, ये बैटरी से चलता है। तो आपको क्या करना होगा, बैटरी से एक नेगेटिव उठा के फ्रेंड, बैटरी से एक नेगेटिव उठा के इस पे देना है यहाँ पे सोनिंग करके, और फिर यहाँ से तार उठा के फिर इस पोटेंशियोमीटर पे देना है सोनिंग करके, फिर यहाँ से तार उठा के इस पे देना है पोटेंशियोमीटर पे सोनिंग करके, फिर यहाँ से तार दे के यहाँ से सोनिंग करके इस पे जोड़ देना है। फिर यहाँ से काम खत्म आपका। ठीक है, फिर ये हमिंग नहीं करेगा। और यहाँ से फिर देखिए आपको ट्रांसफार्मर के बारे में नहीं बताएं, फिर यहाँ से एक तार उठा के फिर आपको यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्लूटूथ का, ये देखिए यहाँ पे ये ब्लूटूथ का ये नेगेटिव है। देखिए आप ध्यान से देखिएगा, देखिए आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्लूटूथ का ये नेगेटिव है, यहाँ पे आपको सोनिंग कर देना है। यहाँ से जो ग्राउंड में से या आप पोटेंशियोमीटर में जो सोनिंग करेंगे तार, यहीं से तार उठा के आपको यहाँ पे ग्राउंड में देना होगा। और जैसे जैसे आप ट्रांसफार्मर में कीजिएगा उसी तरीके से इसमें भी कीजिएगा 12-0 में, हालांकि ये बैटरी से चलने वाला 12-0 में, और ये 12-0-12 है। तो आप इसी तरीके से आप इसको में भी ग्राउंड दीजिएगा। ठीक है, ये प्रॉपर से ये काम करेगा। आपको विश्वास नहीं है तो आप ट्राई कर दिएगा घर पे, और कोई भी प्रॉब्लम आता है तो कमेंट करके जरूर बताना। अभी तक ये वीडियो को लाइक नहीं करा, लाइक कर लेना। चलिए दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत। अरे कहना क्या चाहते हो।